नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू एक्शन स्टडी पॉइंट। मैं सौरभ शुक्ला। दोस्तों देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग का टाइपिंग टेस्ट आज से शुरू हो गया, यानी 13 जुलाई से, और ये 17 जुलाई तक चलने वाला है, आप सभी को पता है। तो देखिए, आज टाइपिंग में यानी कि जो भी कन्फ्यूज़न था वो दूर हो चुका है कि क्या क्या जो है टाइपिंग किस प्रकार से हो रहा है, हाईलाइट हो रहा है या नहीं हो रहा है, कीबोर्ड कैसा है, ऑटो स्क्रॉल हो रहा है नहीं हो रहा है, पैराग्राफ डिफ़िकल्ट आ रहा है या फिर ईजी आ रहा है। इन सभी बातों के जो है क्वेश्चन के जो है आंसर इस वीडियो में देने वाले हैं, तो वीडियो में ज़रूर अंत तक बने रहिएगा। अगर आपका किसी भी शिफ्ट में है, अगले शिफ्ट में अगले दिन है, तो आपको जो है काफ़ी जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों एक बात यहाँ पर और हम बताना चाहेंगे, हम जो है जिसका भी टाइपिंग टेस्ट अभी जो है आज के बाद यानी किसी भी शिफ्ट में है, कल के डेट में, परसों के डेट में, वो अपना वीडियो रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं और हमारे चैनल के माध्यम से ये वीडियो दिखाया जाएगा, जिससे सभी छात्रों को जो है टाइपिंग टेस्ट के बारे में पूरी जानकारी मिलती रहे। अब देखिए, आपको वीडियो कहाँ पर बना के भेजना है ये भी हम बताने वाले हैं, और वहाँ पर जो है आप डिस्कशन भी कर सकते हैं बाकी छात्रों के साथ। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों देखिए, ये हमारा एक नया टेलीग्राम ग्रुप मैंने बनाया है, डायरेक्शन सौरभ के नाम से, आप देख सकते हैं, जो कि काफ़ी आपका देखिए डायरेक्शन सौरभ के नाम से ये है। और यहाँ पर जो लोगो लगा हुआ आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डायरेक्शन स्टडी पॉइंट बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएससी मेंस टाइपिंग जो है ये लोगो लगा हुआ है। और यहाँ पर इसमें भी 85 लोग जो है जुड़े हुए हैं, जो कि सारे बीएसएससी एग्ज़ाम के जो है छात्र हैं। तो देखिए, इस ग्रुप में आप ऐड हो जाएंगे तो आप बाकी छात्रों के साथ डिस्कशन भी कर पाएंगे टाइपिंग के बारे में। और यहीं पर जो है आप अपना वीडियो रिकॉर्ड करके ज़रूर भेज दीजिएगा, और इस अनुमति को दे दीजिएगा कि आप जो है आपको इस वीडियो से कोई भी यानी कि चैनल पर दिखाए जाने से कोई भी ऐतराज़ नहीं है। तो देखिए, आज कई लोगों का टाइपिंग इसमें से था। तो देखिए, ऋतुराज जी ने जो है अपना यहाँ पर एक्सपीरियंस शेयर किया है कि टाइपिंग में क्या क्या जो है किस प्रकार से हो रहा है। देखिए, इन्होंने बताया था कि देखिए इवनिंग शिफ्ट में इनका था, क्योंकि आज शिफ्ट एक ही लास्ट वाली थी। तो जो आपका पैराग्राफ जो था वो हेल्थ रिलेटेड पैसेज था, यानी कि स्वास्थ्य समस्या के संबंधित जो है आपका आज का पैसेज आया था। और बात करेंगे कि पैसेज का लेवल कैसा था, तो पैसेज जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट नहीं आया था, मॉडरेट लेवल का था। वर्ड बहुत बड़े बड़े नहीं थे, एक भी न्यूमेरिक की यानी कि जो नंबर वाले बटन होते हैं जैसे कि 1 2 3 ऐसे कोड का यूज़ नहीं हुआ है, किसी भी स्पेशल कैरेक्टर का जो है इसमें यूज़ नहीं हुआ। तो जो है पैसेज बहुत मुश्किल नहीं आ रहा है। अगर आप धीरे धीरे भी टाइपिंग करेंगे तो 35 स्पीड जो है इंग्लिश में आसानी से जो है आपका आ जाएगा। काफ़ी दिनों से ये आप लोग पूछ रहे थे कि क्या ऑटो स्क्रॉल होगा, क्योंकि जो है आपका पैसेज जो दिखेगा स्क्रीन पर उसको ऑटो स्क्रॉल होगा या फिर माउस से जो है ऊपर नीचे करना पड़ेगा। तो देखिए, वहाँ पर जो है ऑटो स्क्रॉल का सिस्टम है, यानी कि पैसेज जो है अपने आप आगे बढ़ता जाएगा, आपको उसमें अपने से कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो इसमें आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, ऑटो स्क्रॉल जो है वहाँ पर रहेगा। देखिए, लिखा है कि जो वर्ड लिख दिया वो हाईलाइट होता है ग्रीन, अगर करेक्ट है, नहीं तो रेड हाईलाइट होता है, यानी कि अगर आप सही लिखते हैं तो ग्रीन में हाईलाइट होता है, और अगर आप रॉन्ग लिखते हैं तो जो है ये रेड में हाईलाइट होता है। देखिए, अगर कोई भी जानकारी आपको लग रहा है कि कुछ गलत बताया जा रहा है, तो अगर आप टाइपिंग टेस्ट देकर आए हैं तो आप भी जो है जानकारी को वीडियो के माध्यम से शेयर कर सकते हैं, कमेंट के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। तो देखिए, ये भी क्वेश्चन था कि हाईलाइट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो देखिए, जो है लेटर हाईलाइट हो रहा है, जिससे आपको टाइपिंग करने में बहुत ही आसानी जो है रहेगी। यहाँ पर ये बताया गया इनके द्वारा कि 350 वर्ड टोटल और 1950 की स्ट्रोक टोटल जो है आपको करना पड़ेगा। कुछ लोग बता रहे थे कि जो है आपका 350 वर्ड से ज़्यादा भी है, लेकिन दोस्तों ये बात अभी मुझे क्लियर नहीं है, लेकिन 350 वर्ड से ज़्यादा भी हो सकता है। आज में जो है कोई भी न्यूमेरल यानी कि नंबर वाले बटन का यूज़ नहीं हुआ है, कोई भी स्पेशल सिंबल नहीं आए थे, इन्वर्टेड कॉमा वगैरह भी नहीं आया था, और जो है ओनली सिंपल कॉमा और फुल स्टॉप जो होता है आपका, यानी कि जो सिंपल कॉमा छोटा सा होता है और फुल स्टॉप जो होता है उसका जो है आज यूज़ देखने को मिला है। वर्ड डिफरेंट लेंथ के थे, लेकिन जो है 3-4 वर्ड के से बड़े थे, यानी कि 3-4 वर्ड थे बड़े थे, बाकी सब जो है आपका नॉर्मल था। तो 3 ही 4 वर्ड जो है थोड़े से लंबे आए थे, बाकी सब जो है लंबा नहीं था। बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है। देखिए, आपको अगर ऑनलाइन प्रैक्टिस करना है तो आप ऑनलाइन पर जो है एक मेरीटाइपिंग.com है, मेरीटाइपिंग.com। अगर आप यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं तो जो है काफ़ी सिमिलर आपका इंटरफेस ऐसा ही रहेगा, क्योंकि इसमें वर्ड भी हाईलाइट होते हैं, बैक स्पेस भी काम करता है। जहाँ तक की बात है कि क्या लास्ट में रिज़ल्ट दिखा दिया था, तो देखिए शायद लास्ट में रिज़ल्ट नहीं दिखाया था। रिज़ल्ट के लिए जो है आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए, यहाँ पर आज की डेट में एक समस्या भी आई थी। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, सुप्रतीक चंद्र जी बता रहे हैं कि भाई सभी भी देखिए सही भी लिखो तब भी रेड मार्क आ रहा है। मेरे क्लास में बहुत लोगों का जो है ऐसा हुआ है, सिस्टम भी कभी कभी हैंग हो रहा है जो है, और स्लो करते हुए जो है थोड़ा सा बाद में आता है।
तो देखिए ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके पास आता है कि कोई भी सिस्टम पे जो है समस्या आती है, तो वहाँ पर जो आपके सेंटर पर जो लोग रहेंगे आप उनसे तुरंत संपर्क करिए और जो है वहाँ पर अपनी समस्या को ज़रूर दूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप लगातार जो है टाइपिंग करते रहिए, घर पे जितनी आपकी स्पीड अच्छी आएगी वहाँ पर जो है उतनी स्पीड जो है आप निकाल पाएंगे। प्रयास करिए कि आप गलती कम करिए, धीरे धीरे टाइपिंग करिए और जो है आप एग्ज़ाम सेंटर पर जो है समय से पहले पहुँचने का प्रयास करिएगा, ताकि आप दिमाग शांत करके जो है टाइपिंग आसानी से दे पाएँ। देखिए वहाँ पर जितनी भी आपकी कन्फ्यूज़न थी कि सारी कन्फ्यूज़न दूर हो गई है। सबसे इम्पोर्टेंट जो यही था कि वर्ड हाईलाइट भी हो रहे हैं। पहला क्या है कि वर्ड हाईलाइट भी हो रहे हैं, आपका बैक स्पेस भी पूरा काम कर रहा है और इसके अलावा बहुत ही डिफ़िकल्ट पैसेज नहीं आ रहे हैं। टाइपिंग कीबोर्ड जो है मैक्सिमम एसर के हैं और कुछ जो है डेल और लिनोवो के भी जो है देखने को मिले थे। तो इन सभी बातों का आप ध्यान रखते हुए अगर धीरे धीरे टाइपिंग करेंगे तो आप आसानी से जो है टाइपिंग क्वालिफाई कर जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने रखते हैं। कोई प्रश्न अगर आप पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछिएगा। वीडियो को जरूर शेयर करिए, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और जिनका भी किसी भी शिफ्ट में किसी अगले दिन जो है टाइपिंग टेस्ट है तो अपना दोस्तों आप वीडियो रिकॉर्ड करिए, आप अपने मोबाइल से ही वीडियो रिकॉर्ड करके आप जो है हमारे इसी टेलीग्राम डायरेक्शन सर्वर पर जो है उसको शेयर करिए, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से बाकी लोगों को दिखा सकें और बहुत सारे लोगों को जो है उससे फ़ायदा भी होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।